हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हमारे पास हीरो की स्प्लेंडर बाइक है, BS6 बाइक है। और इस बाइक में दिक्कत आ रही है, जैसे ही हम इसमें गियर डालते हैं और क्लच छोड़ते हैं तो खट खट की आवाज़ आती है पीछे से, पिछले पहिए से आवाज़ आती है इसमें। तो चैनल पर पहली बार हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और देरी ना करते हुए हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। फॉल्ट दिखाते हैं, फॉल्ट कहाँ पे है। तो देख सकते हैं पिछले चक्के में, फ्राई व्हील में काफ़ी पिले है। इस पिले के कारण बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आती है गियर डालते वक्त, और इस कारण से झटका भी महसूस होता है बाइक चलाते वक्त। जब जैसे क्लच छोड़ते हैं तो झटका लेती है बाइक, तो इस तरीके से, और लगता है कि बाइक जैसे झटका लेके चल रही हो। और गियर डालते वक्त खट खट की आवाज़ आती है इस तरीके की। और ये आवाज़ आप ब्रेक बांधेंगे तो फिर भी आवाज़ आएगी। जैसे ही एकदम ब्रेक लगता है तो खट की आवाज़ आती है। तो ये प्रॉब्लम दूर करने के लिए पहले हमें खोलना होगा, पहिया खोलना पड़ेगा। तो ये पहिया खोलेंगे हम, फिर आपको दिखाएंगे। और ये निकाल लिया हमने इसका पहिया। और ये कपलिंग रबड़ घिसने की वजह से प्ले आ जाती है इसमें, तो इसके वजह से ये आवाज़ आने लगती है इसमें। देख रहे होंगे ये कपलिंग रबड़ काफ़ी घिस गई हैं, काफ़ी प्ले आ गई है इनके अंदर। और ये हमारे पास नई कपलिंग रबड़ है, इसे लगाएंगे फिर आपको फिट करके दिखाएंगे। पहिया कर दिया हमने फिट, अब आपको प्ले दिखाएंगे इसकी। देख सकते हैं बिल्कुल प्ले नहीं है इसमें, अभी अच्छी तरीके से वर्क करेगा पहिया इसका। और इस तरीके की प्रॉब्लम हो तो ये कपलिंग रबड़ चेंज कर देनी चाहिए चारों, इसकी समस्या 100% सॉल्व हो जाएगी। और लगभग बाइक की 2 सर्विस हो जाएं तो ये कपलिंग रबड़ चेंज करा देना चाहिए, इनकी वजह से दिक्कत होती है ये। और ये दिक्कत तभी होती है जब मैकेनिक भाई बोलते हैं ये कपलिंग रबड़ चेंज होंगी, और भैया बोलते हैं, गाड़ी वाले भैया बोलते हैं कि यही लगा दो कपलिंग रबड़, बाद में चेंज करा लेंगे। तो इसकी वजह से दिक्कत होती है। तो ये कपलिंग रबड़ पुरानी ना लगवा के नई चेंज कराना चाहिए 2 सर्विस के बाद में। तो जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।